اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم والہ وصحبه وبارك وسلم. تمام تعریفیں حمد اور ثنا اللہ تعالی جل جلالہ کے لیے. درود و سلام نبی رحمت نور مجسم شفیع معظم آقائے کل ختم رسول دانائے سبل احمد مجتبی جناب حضرت محمد مصطفیٰ اعلیٰ تحیت و ثنا کی ذات والا صفات کے لیے حمد و صلات کے بعد. آج یکم محرم الحرام ہے. امیر المومنین خلیفۃ المسلمین حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آج یوم وصال ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر انشاءاللہ بات ہوگی اور ہم کرتے رہتے ہیں, لیکن ایک بات آج شروع میں آپ کی خدمت میں عرض کرنی ہے, اس کو آپ بڑے اچھے طریقے سے سمجھ لیں. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے کسی بندے نے مسئلہ پوچھا, یہ میرے سامنے فتاوی رضویہ شریف پڑا ہے, اس کی دسویں جلد ہے اور صفحہ نمبر 105 ہے. کسی نے مسئلہ پوچھا کہ سادات کرام کو زکوٰۃ کے پیسوں سے رقم دی جا سکتی ہے؟ سادات کو ظاہر ہے اس نے اعلیٰ حضرت کے زمانے میں پوچھا مسئلہ کہ آج کل جو سادات ہیں ان کو زکوٰۃ کے ساتھ ان کی مدد کی جا سکتی ہے, تو اعلیٰ حضرت نے اس کا جواب لکھا تفصیل کے ساتھ. چاہیے تھا بس اس کا جواب دے دیتے کہ نہیں دی جا سکتی, لیکن صفحہ نمبر 105 پر فرماتے ہیں سارا جواب دے کے نا پیچھے کہ جائز نہیں. صفحہ نمبر 105 پہ فرماتے ہیں کہ یہ کیا بات ہوئی کہ تم نے ان کو زکوٰۃ ہی دینی ہے. فرمایا اس طرح کرو اپنے خالص مال میں سے جس میں ایک روپیہ بھی حرام کا نہ ہو, خالص مال لو اور عقیدت کے ساتھ جاؤ اور سید کی بارگاہ میں ہدیہ پیش کر کے آؤ. سید کی بارگاہ میں ہدیہ پیش, اہل بیت نبوت کا جو پیار ہے وہ ایمان ہے, وہ حسن ہے. یار یہاں تو لوگوں نے الجھا دیا بہت ساری چیزوں کو. اہل بیت نبوت اور ان ہستیوں کا جب آپ نام لیں تو آپ کے نام لینے سے محبت چھلکنی چاہیے. یہ صبح و شام یہ جو دن آپ آئے ہیں نا, تو گھروں کے اندر ہمارے بچوں کے درمیان جب ہم بیٹھے ہیں تو ہمارا لب و لہجہ بتائے کہ ہم رسول اللہ کی اولاد کے غلام ہیں. ہمارا ایک خاص حسن ہو, ایک خاص پیار ہو. دس محرم کو نیاز پکائیں نا نیاز, تو اس طرح کی نیاز نہ پکائیں جس طرح کی روٹین میں ہم نیاز پکاتے ہیں کہ میں نے دے دیا ہے 5000 روپیہ مسجد میں چاول پک جائیں گے اور چاول پکا کے تو بانٹ دو. اپنے دوستوں کی جب دعوت کرتے ہو تو اس طرح کرتے ہو, آپ تو ڈھونڈ کے لاتے ہو کہ ہوٹل کون سا اچھا ہے. کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ ٹینٹ والے برتنوں میں آپ نے کھانا دے دیا ہو, دوست آئے اور نیاز ہو امام حسین کے نام کی اور تیرے برتن بھی دھلے ہوئے نہ ہوں, تجھے پتہ ہی کوئی نہ ہو. میری والدہ صاحبہ کہا کرتی تھی کہ جس نے دس محرم کو لنگر بانٹنا ہے نا, جس نے پکانا جس نے وہ تو الگ بات, جس نے بانٹنا ہے وہ بھی وضو کر کے آئے, وہ بھی وضو کرے. وہ سادے لوگ تھے لیکن عقیدتوں سے بھرپور تھے. یہ بحثوں میں نہ الجھیں کہ وہ فلانا کیا کہہ رہا ہے, فلانا کدھر جا رہا ہے, وہ فلانے چونکہ ادھر جا رہے ہیں, ہم کسی کی ضد میں کیا اہل بیت سے پیار کریں گے یا کسی کے کہنے پر پیار کریں گے. اہل بیت ہمارا ایمان ہے, ہماری اولادیں اور ہماری اولادوں پر جتنا کرم اللہ کرتا ہے اور اللہ نے ہمیں جو کچھ دیا ہے یہ مصطفیٰ کی اولاد کا صدقہ ہی تو دیا ہے. آپ کدھر نکل گئے؟ سنو میں فتاوی رضویہ پڑھ رہا ہوں, اہل سنت کے امام کی بات کر رہا ہوں. سنو حدیث پاک لکھی اعلیٰ حضرت, دو حدیثیں لکھی ہیں, ذرا حسن دیکھنا. پہلی حدیث کے راوی خود مولا علی شیر خدا ہیں اور اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کنز المال اور ابن اساکر کے حوالے سے حدیث لائے ہیں. کیا خوبصورت انداز ہے میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ. یہ مسئلہ بیان کرتے ہوئے نا کہ سادات کو ہدیہ دو, زکوٰۃ نہ دو ہدیہ دو, خدمت کرو, یہ مسئلہ بیان کرتے ہوئے اپنی بات کو مضبوط کرنے کے لیے دو حدیثیں لائے اور فرمانے لگے کہ مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے خود اپنے پیارے حبیب سے سنا ہے, نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو میرے اہل بیت کے ساتھ اچھا سلوک کرے گا میں خود قیامت کے دن اسے صلہ عطا کروں گا. یہ حدیث مولا علی شیر خدا سے روایت ہے. اور جو اگلی حدیث اعلیٰ حضرت نے لکھی ہے تاریخ بغداد کے حوالے سے,
उस हदीस के रावी अमीरुल मोमिनीन हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला, हजरत उस्मान गनी रावी हैं। और जरा जुमले देखिए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, यहाँ अहले बैत के लफ्ज़ नहीं, पिछली हदीस में अहले बैत का लफ्ज़ थे, यहाँ अहले बैत के लफ्ज़ नहीं। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, जो शख्स भी अब्दुल मुतलब की औलाद के साथ दुनिया में कोई नेकी करे, मेरे दादा की औलाद के साथ, फरमाया जो भी अब्दुल मुतलब की औलाद के साथ दुनिया में कोई नेकी करे, ओ यार सुन ना, कभी इस तरह भी होता है, कभी इस तरह भी कि बेटी गरीब हो, मैं मिसाल दे के बात समझाने लगा हूँ, या बच्चे किसी जगह भी वो तालीम हासिल कर रहे हो तो बाप जाता नहीं कंटीन पर जाके कह देता है कि मेरे बच्चे जो मांगे दे देना, महीने के बाद बिल बनेगा तो मैं अदा कर दूंगा, ये जो मांगे दे देना। टीचर से कहता है बच्चे को चीज़ें मांग दे देना, पैसे मैं दे दूंगा, मेरे जो बच्चे हुए। देखो हुस्न देखो मेरे रसूल पाक अलैहि सलाम ने जो बयान किया, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, जिसने अब्दुल मुतलब की औलाद के साथ दुनिया में कोई नेकी की, फरमाया उसका सिला मुझ पर लाजिम है, और सिला मैं उसे तब दूंगा जब कयामत में मेरी और उसकी मुलाकात होगी। जब कयामत में मेरी उससे मुलाकात होगी तो मैं खुद उसे सिला दूंगा, मैं खुद उसे सिला दूंगा, मैं सिला दूंगा। कुर्बान जाए आला हजरत बरेलवी पर, आला हजरत फरमाने लगे जो हुजूर ने देना है वो तो देना ही है, और पता नहीं क्या कुछ देना है। फरमाने लगे इतना थोड़ा है कि हुजूर ने फरमाया जो अब्दुल मुतलब की औलाद से नेकी करे वो कयामत में मुझसे मिलेगा। तो ये बहुत बड़ा सिला नहीं कि जो हुजूर की औलाद से प्यार करे वो कयामत में हुजूर से मिलेगा। जान दे दी वादा है दीदार पर, तो वादा करें दीदार का, जान देने को तैयार है। फरमाया जो अब्दुल मुतलब की औलाद से नेकी करे मुझ पर लाजिम है सिला देना जब वो मुझसे मिलेगा। ओ यारो खुल के प्यार करो मेरे महबूब की औलाद, सैयदा पाक से, शेर खुदा से, उम्मातुल मोमिनीन से, हुजूर की शहजादियों से, नबी पाक के हसन से, हुजूर के हुसैन से। यार तू बात समझना, किसी को चंबेली का फूल पसंद है, किसी को गुलाब का फूल पसंद है, मदीने वाले रसूल फरमाने लगे ये हसन और हुसैन मेरे फूल हैं, ये मेरे फूल हैं, फूल हुजूर सूंघा करते। आला हजरत फरमाते हैं क्या बात रजा उस चमनिस्तान करम की, जहरा है कली जिसमें हसन और हुसैन फूल, जहरा है कली जिसमें हसन और हुसैन। बस किसी ने सादी बात कही परेशानदार कह दी, उसने कहा अजमत आले नबी भूल ना जाना लोगो, और देखना गैर की बातों में ना आना लोगो, ये छलके आपकी तबीयत बताए कि आपको हुजूर की औलाद से बड़ा ही प्यार है, आपको नबी पाक के ख़ानदान से बड़ा ही प्यार है। तो बाहर क्या ये बात मैंने शुरू में इसलिए कर दी कि ज़रा ना खुल के प्यार करना है हुजूर की औलाद, और याद रखें हुजूर की औलाद से प्यार कर ही हो सकता है जिसके सीने में अबू बकर सिद्दीक भी रहते हों। हमें तो हुजूर की औलाद का अदब बताया ही फारूक आजम ने, ये सबक पढ़ाया ही उस्मान गनी ने। वो बड़े ना सख्त मिजाज उसूलों पर पाबंद आदमी थे हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज़। ख़ानदान के एक दो लोग एक दो दफ़ा सिफारिश कराने आए किसी बात के लिए हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज़ से, तो आपने ना अमले के लोगों से कहा आज के बाद मेरे ख़ानदान का कोई बंदा है तो अंदर ना आने देना, यहाँ कोई अकरबा परवरी नहीं चलेगी, खबरदार कोई करीब ना आए। लेकिन एक दिन ना इमाम हसन की औलाद में से एक शहजादे आ गए, तो जनाब उमर बिन अब्दुल अजीज़ को पता चला इमाम हसन की औलाद है। मैं आपको कसम उठा के कहता हूँ, कसम मैंने कभी नहीं उठाई, कम कसम उठा के कहता हूँ कि मेरे मुर्शद का पोता कभी मिले तो मैं पैर चूमने को तैयार हूँ, और मेरी शर्त भी कोई नहीं कि वो आलिम फाजल हो क्या हो, असला नाल जो नेकी करिए वो नस्लां ताक नहीं भुल दे। जिन लोगों ने कर्म हमारे ऊपर कर दिया फिर हम उनका उनकी कुरान ने नहीं कहा वकाना अबू हम सालेहा, मूसा कहते हैं मैं इसलिए दीवार सीधी कर रहा हूँ बच्चों का खजाना है, और उनका बाप नेक आदमी था, वो सातवीं पुश्त में नेक था, तो इतनी कदर हो रही है। मुझे अपने किसी उस्ताद का बच्चा फ़ोन कर दे तो मैं चुप कर जाता हूँ, मैं कहता हूँ यार बस ठीक है, असला नाल जो नेकी करिए तो नस्लां ताक नहीं भुल दे। तो इमाम हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु की औलाद में से एक शहजादे आ गए, हज़रत उमर मेरा ख़ानदान का बंदा कोई ना अंदर आए। किसी ने कहा ये इमाम हसन की औलाद है, तो जनाब उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने मिंबर छोड़ा, तख्त छोड़ा, शहजादे को तख्त पर बिठाया, फिर दोनों आँखों में आंसू और दोनों हाथ बांध दिए, कहने लगे शहजादे
आज के बाद आपने आना नहीं, कोई हुक्म हो तो रुखा लिख दें, और अगर फिर भी मुझसे मिलना हो तो मुझे हुक्म कर दे, उमर बिन अब्दुल अजीज चल के आपके पास हाजिर हो जाए। तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर, तू है ऐने नूर तेरा सब घर। तो जरा होश से, जरा जरा थोड़ा सा ना हमारी कैफियत बताए कि हमें हुजूर की औलाद से बड़ा ही प्यार है। और एक बात और, सैयद का बस सैयुल अकीदा होना शर्त है, सैयुल अकीदा हो साहिब ईमान हो, बाकी आप बहस ना करें कि नमाजें कितनी पढ़ता है, आलम फाजल कितना है। बुजुर्ग फरमाते हैं कुरान का सफ़ा अगर कभी कीचड़ में भी गिर जाए ना, उस पर पैर नहीं रखा जाता, उसे फिर भी धो के चूमा ही जाता है, क्योंकि वो सफ़ा कुरान का है। फरमाते हैं तू सैयद पे बहस ना करके नेक कितना है और परहेजगार कितना है, करता क्या है, तू अपने अमाल पे गौर कर और ये समझ ये कोई आम नहीं, ये खून रसूल है। आला हजरत हुजूर के बच्चों की शान बयान करते हैं तो कहते हैं आब तत्हीर से जिसमें पौधे जमे, यानी ये जो सैयदा फातिमा के बच्चे पैदा हुए हैं तो ये आब तत्हीर से जिसमें पौधे जमे, उस रियाज़े नजाबत पे लाखों सलाम। तो बड़ी तसल्ली से, बड़े ज़ौक से, बड़े शौक़ से मनकबत सुने पूरा ये मुहर्रम के दार। बहस नहीं करें, मेहरबानी करनी है आपने, बहस शहस नहीं करनी। मैंने आपको पहले भी बताया था, फिर कह देता हूँ, मेरी अम्मा जी मैनू 10 मुहर्रम तो पहला कहना ठूठियाँ लिया दे, खीर वंडनी है, मैनू लैन जानिया पैंदियां सन। मैं कहना अम्मा जी मैं पूछिया अपने उस्तादा नू, परात च भी ख़त्म हो जाता है, पतीले च भी हो जाता, चलो ठूठियाँ को फर्ज़ ने। मैंने कहना कि मैं तेनों एडा मौलवी मनदी नहीं, तो मैंने मसले ना सुना, तो कल दा बाल है, जा ठूठियाँ लिया। तो 2-3 दर्जन ठूठियाँ मैं ला के देता। मैंने एक दिन पूछ लिया, मैंने कहा अम्मा जी हिकमत क्या है, मेरे साथ बड़ा प्यार था, और चलें बात दर्द की तरफ चली जाएगी, रुक जाता हूँ नहीं करता बात। तो मैंने एक दिन पूछ लिया, मैंने कहा अम्मा जी मतलब ठूठियों की हिकमत क्या है, तो कहने लगे पुत्र हुजूर की औलाद के नाम पे किसी को कुछ है देनी और उसे कहना बर्तन वापस करके जा, हसन हुसैन के नाम पे जो दे दिया सो दे दिया, ख़त्म हो गई बात। अब बर्तन वापस मांगना, बस हुजूर की औलाद का सदका है जो कुछ भी है। तो ये वो सादे लोग थे, पर उनका ना मकान कच्चे अकीदे पके, मकान कच्चे अकीदे, उन मकान पके दे नाल बहस, सुबह शाम बहस, जितनी मर्जी करा लो। और ऐसे ऐसे भी सियाने बंदे दुनिया में मिले हैं जिनका सियानफ के साथ दूर दूर तक कोई रिश्ता नहीं, लेकिन वो चेहरे अकल में रह गए सारी ज़िंदगी। इसलिए इकबाल कहा करते थे, इकबाल कहा करते थे कि पुख्ता होती है अगर मसलहत अंदेश हो अकल, और इश्क हो मसलहत अंदेश तो है खाम, अभी अभी कच्चा है। पुख्ता होती है अगर मसलहत अंदेश हो अकल, अकल पुख्ता होती है अगर हिकमत के साथ चले, और इश्क अगर हिकमत देख के चले तो अभी कच्चा है। और आगे उसकी वजह भी इकबाल बयान करते हैं अगले शेर में, पुख्ता होती है अगर मसलहत अंदेश हो अकल, और इश्क हो मसलहत अंदेश तो है खाम, अभी बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क, अकल थी महवे तमाशाए लबे बाम, अभी अकल तो अभी सोच रही थी कि जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, तो इश्क ने छलांग लगा भी दी थी। हजरत इब्राहिम ने छलांग, वो कहा था जिब्रील अमीन ने आप दुआई कर लें, तो फरमाने लगे अल्लाह को नहीं पता, कहूँ तो तब ना जब उसे पता ना हो। तो बेखतर कूद, बहरहाल दिल मेरा कह रहा है इधर ही रह जाऊँ, पर बात हज़रत उमर की करनी है ना। हज़रत फारूक आज़म जो है ना, हज़रत उमर फारूक मुसलमानों और मोमिनीन के लीडर तो हैं, लेकिन हज़रत उमर फारूक इंसानियत के रहनुमा हैं बहुत बड़े। हज़रत उमर जिस हस्ती का नाम है, इस बंदे ने इंसानियत के उसूल वज़ा किए, इंसानियत के। हज़रत फारूक आज़म ने लोगों की भलाई अपना ज़ौक बना लिया था, और कुरान मजीद ने कहा जो ईमान लाने के बाद अच्छे अमल करे यही सारी मखलूक से बेहतर लोग, इन्नल्लज़ीना आमनू वअमिलुस सालिहाती उलाइका हुम खैरुल बरिया, जो ईमान लाने के बाद अच्छे अमाल करे वही सारी मखलूक से बेहतर। हज़रत उमर ने ना एक ज़ौक बना लिया था कि मैंने अल्लाह के बंदों की खिदमत करनी और अपनी ज़िम्मेदारी को अदा करना। हमारे यहाँ मुआशरे में बहुत सारे काम इसलिए ख़राब होते हैं कि हम ना एहसास ज़िम्मेदारी भूल जाते हैं। मेरा इदारा है ना, तो मेरी ज़िम्मेदारी है, इसके अंदर कोई कमज़ोरी होती है, कोई गलती होती है, तो वो उसकी सबसे बड़ी वजह ये होती है कि मैं सुस्त हो जाता हूँ, मुझे पता है।
बहुत सारे काम कई दफ़ा मैं देखता हूँ कि सही नहीं हुए, तो बाद में जब मैं अंदाज़ा लगाता हूँ तो मुझे पता होता है कि यहाँ मैं सुस्त हो गया। अगर मैं कम सो लेता 2 घंटे तो ये काम ठीक हो जाता। ये बहुत सारे वज़ीर मशीर और बहुत सारे पीर इल्ला माशाल्लाह, इनके नीचे क्यों ख़राबी हो जाती है बहुत सारी? वो इसलिए कि वज़रा का मिजाज नहीं होता एसी वाले कमरे से बाहर निकलने का। तो बाहर जो तबका होता है वो फिर मर्ज़ी करता है। अगर ये कड़ी निगरानी करें, उनका ज़ौक बने और सुस्ती छोड़ें। हमारे यहाँ कई दफ़ा ऐसे होते हैं, हम बहुत सारी जिम्मेदारियाँ कभी बच्चों की माँ पे डाल देते हैं, कभी जो है वो छोटे भाई पे डाल देते हैं, कभी किसी पे डाल देते हैं। उससे बड़े बड़े नुकसानात, बड़े बड़े नुकसानात होते हैं, बड़े बड़े। किसी दोस्त पे कुछ जिम्मेदारी डाल दी, वो तेरा यार है, तेरा मुखलस है, वो सारा ठीक है, और उस बेचारे की एक कमज़ोरी ये है कि उसके साथ एक शैतान भी रहता है। ज़रूरी नहीं कि वो जानबूझ के कोई गलती करे, उसकी निगरानी कर, उसका एहतसाब कर, उस पर तवज्जो दे कि वो क्या कर रहा है। हज़रत फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला ने छोटी छोटी बातों पे तवज्जो की, और आपने ना एक उसूल बनाया। एक उसूल आपको ये मिल जाएगा, इबन जौज़ी अलैहि रहमा ने इसको लिखा। हज़रत उमर फरमाया करते थे कि हुकूमत चूँकि मेरी है तो ज़िम्मेदारी भी। ये नहीं फरमाते थे कि इदारों से पूछूँगा, मुतलका आदमी से पूछूँगा, ये नहीं फरमाते थे। मैं उस महकमे के सरबरा को, उस मिनिस्ट्री के वज़ीर को, ये बात नहीं होती थी। हुकूमत मेरी है तो ज़िम्मेदारी भी मेरी है। हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला ने कानून बनाया, और इसको आप सुन लेते हैं, कभी इसको समझना। इंसान को जो रोटी मिलेगी, छत मिलेगी, दवाई मिलेगी, कपड़ा मिलेगा, ये सारी बातें ठीक, लेकिन हज़रत उमर फरमाने लगे कि अगर कोई कुत्ता बग़ैर पानी पिए मर गया फुरात के किनारे सहरा में, यानी उस तक पानी नहीं पहुंचा, इंसान की बात नहीं, यहाँ तो औरतों को अस्पताल में जगह नहीं मिलती तो वो रक्षे में बच्चे पैदा कर लेती हैं। यहाँ तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें दवाई मुयस्सर नहीं आती और वो मर जाते। कुत्ता अगर मेरी हुकूमत में प्यासा मर गया तो उमर फरमाते हैं अल्लाह मुझसे पूछेगा कि ड्यूटी तो तेरी थी ना, जिम्मेदारी तो आपके। साहिबजादे कहते हैं कि एक ऊँट ज़ख्मी हो गया, किसी ने उसे ज़ख्मी कर दिया। तारीखुल खुलाफा में इमाम जलालुद्दीन सुयूती अलैहि रहमा ने लिखा है, ऊँट ज़ख्मी हो गया, ऊँट की ना गर्दन पर निशान लग गया ज़ख्म का। उस ज़माने में तरीका था कि कपड़ा जला के ना ज़ख्म पे लगाया जाता था। हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु ना, अब 60 साल उम्र है, बूढ़े आदमी है, जिस्मानी तौर पर भी कमज़ोरी आ जाती है उम्र के हिसाब से। ऊँट की नकेल के साथ पहले उसे बांधा, फिर वो कपड़ा जलाया, फिर अपने हाथों से ऊँट का वो जो ज़ख्म था ना उस पर वो कपड़ा डालने लगे, उसको ठीक करने लगे। तो साहबजादे आगे बढ़े, वो कहने लगे अब्बा जी ये ऊँट है और आप उसके ज़ख्म को छेड़ रहे हैं, वो आपको तकलीफ़ भी पहुंचा सकता है, तो ये आप 2-3 गुलामों के ज़िम्मे लगा दें, वो इसके ज़ख्म पर दवाई मरहम पट्टी कर देंगे, ये आपको काट ही ना ले। तो कहते हैं हज़रत उमर फ़ारूक ने मेरी बात को झटका फरमाने लगे, पीछे हट जा, हुकूमत मेरी है कि गुलामों की है, जिम्मेदारी मेरी है कि गुलामों की है? फरमाया पुत्र मैं तो डर रहा हूँ कि कहीं ये ऊँट ही कयामत में मेरी शिकायत ना कर दे, ये मेरी शिकायत ना कर दे कि अल्लाह मैं बीमार हो गया, ज़ख्म लग गया, हुकूमत उमर की थी और किसी ने मुझे पूछा ही नहीं। मेरे दोस्तों एहसास ज़िम्मेदारी, अब यकीन करें निकल गई, हम लाउबाली लोग हैं, लाउबाली। मैं कभी सफ़र करता हूँ बहुत ज़्यादा, तो मेरे जो ड्राइवर हजरात होते हैं वो मेरे साथ वक्त गुजारना खासा मुश्किल काम है, इसलिए कि मैं गाड़ी अब मुझे चलानी नहीं आती पर चलवाता अपनी मर्ज़ी की हूँ। तो उनकी ख्वाहिश होती है कि मीटर पे नज़र ना पड़े पीर साहब की, तो मैं पिछली सीट पे बैठता हूँ तो मैं इस तरतीब से बैठता हूँ कि मुझे पता चल जाए कि मीटर अब कहाँ पहुँचा है, इसलिए कि मुझे पता है खुदा ना खास्ता किसी जगह कोई मामला होगा ना, और मैं बच्चों को बताता रहता हूँ। एक दफ़ा एक आदमी गलत क्रॉस कर गया और बड़ी उसने बड़ी मुश्किल से बच्चे ने ब्रेक लगाई, बच्चा कहने लगा इसके करीब जाके ना तो मैंने भी उसको उसी तरह सजा देनी है। तो मैंने कहा पुत्र तू बात को समझ, इसे कोई भी कुछ नहीं कहेगा और हमें लोग कहेंगे तुसी तो सियाने बयाने होना, हमें अपनी जिम्मेदारियों का एहसास करना चाहिए। जब हम गैर जिम्मेदार किसी जगह भी हो जाते हैं तो हालात ख़राब हो जाते हैं। हज़रत फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला ना छोटी छोटी बातों का ख्याल करते। देखे ना इमाम मस्जिद, मैं रोज़ इमाम मस्जिद के हकूक़ बयान करता हूँ,
लेकिन मुझे मस्जिदों के आइमा से शिकवा भी है, वो अपने नमाजियों का नहीं ख्याल करते, उनकी तबीयत का नहीं लिहाज करते। हम अगर थोड़ा सा लिहाज करें आइमा मसाजद नमाजियों का, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा दिल करता है मैं लंबी नमाज़ पढ़ाऊँ, लेकिन फिर मुझे ख्याल आता है कि पीछे बूढ़े भी हैं, बीमार भी हैं, बच्चे भी हैं। मेरा दिल करता है लेकिन मैं लोगों की तकलीफ़ को देखते हुए नमाज मुख्तसर पढ़ाता हूँ। आइमा मसाजद अगर थोड़ा सा गौर करें, प्यार करें लोगों के साथ, तो मस्जिद के अंदर एक खूबसूरती वाला माहौल। यार मेरा मतलब है, कुछ बंदे ऐसे होते हैं जो बेचारे गुस्सा किसी और का होता है निकालते, मस्जिद आके होते हैं तो घर में भी तो दादा अबू कई दफ़ा इस तरह कर ही लेते हैं ना। तो थोड़ा सा अगर ज़र्फ़ बड़ा हो, हौसला ज़रा बड़ा हो, आपको हंसना आता हो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले बैठते थे तो मुतफक्कर बैठते थे, अकेले होते थे तो सोचते थे, अकेले होते थे तो सोचते थे, मेरी बात पे गौर करना, अकेले होते थे तो सोचते थे, और जब लोगों के बीच बैठते थे तो हंसते थे। लोगों के बीच आके मुँह नहीं बनाना, वो अकेले आप फिक्र करें, गौर करें जो मर्जी। अकेले बैठते थे तो हुजूर तफक्कुर करते थे, लोगों में आते थे तो मुस्कुरा के आते थे। तो हज़रत उमर फ़ारूक, अब 24 लाख मुरबा मील का हुक्मरान और हज़ारों लोग जिसके पीछे नमाज़ पढ़ें, वो एक एक बंदे का ख्याल करें मुमकिन नहीं होता। एक बड़े जलील कदर सहाबी थे हज़रत सईद बिन यरबू रदी अल्लाह ताला। हज़रत उमर के ज़माने में ना नाबीना हो गए, तो हज़रत फ़ारूक आज़म रदी अल्लाह ताला ने लोगों से पूछा कि सईद नहीं नज़र आ रहे हैं। उसकी हुज़ूर उनकी बिनाई चली गई है। जनाब उमर घर गए, ताज़ियत की, आपको तकलीफ़ पहुंची, अल्लाह आपका भला करे। आप उनसे पूछते हैं, भाई यहाँ तो कोई सिपाही चला जाए ना दुनिया से, तो कुछ सूबाई वज़ीर या कोई अफसर आ जाए बस काफ़ी है, वज़ीर आज़म साहब के पास कहाँ वक्त है? वो कहते हैं दो मिनिस्टर भेज दिए थे, बात ख़त्म हो गई। हज़रत उमर ख़ुद गए, सहाबी की आँखें चली गई थी, और जा करके उसे कहने लगे कि अब आप मस्जिद कैसे आए जाएंगे? उन्होंने कहा हुज़ूर ये तो मेरे लिए बड़ी तकलीफ़ वाला मामला है, नाबीना हो गया हूँ, तनहा तो जा नहीं सकता, कुर्बान जाऊँ सैयदना फ़ारूक आज़म पर। हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला उन्होंने एक बंदे की बाकायदा ड्यूटी लगाई, फरमाने लगे तेरी आज के बाद जिम्मेदारी है पाँचों वक्त हज़रत सईद का बाजू थामना है, तूने मस्जिद पहुँचाना है, और पाँचों वक्त इनको घर लेके आना है। और फरमाया याद रखना, ये ना समझना कि मैं ऑर्डर दे के भूल जाऊँगा, मैं हर हफ्ते तुमसे पूछा भी करूँगा कि तुमने सईद के साथ क्या सलूक किया। तो छोटी छोटी चीज़ों का, फौजी जैसे कि मैंने पहले कहा है, वो साल के बाद ना कभी कोई तकरीब होती है तो बुला के ना फौजियों के बच्चों को, उनकी माँ को, तो एक का तमगा दे दिया जाता है फिर छुट्टी। कभी किसी ने पूछा है कि यतीमी में बच्चों का क्या हाल हुआ? कभी किसी ने पूछा है कि फिर पीछे क्या हालात हैं? मैं कोई लिस्ट नहीं बयान करता, लेकिन मैं सबूत रखता हूँ कि जिनके लिए तराने पड़े गए और बहुत बड़ी इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसें की गई और मीडिया में बड़ा कुछ दिखाया गया, उनके बच्चों पर वो वक्त भी आया कि उन्होंने रोटी मांग के खाई। ये फ़ोटो सेशन कराना आसान काम है, लेकिन उनका ख्याल रखना ये मुश्किल काम है, मुश्किल काम है। भेज दिया किसी को, वज़ीर को जा चेक दिया जाके शहीद की बेवा को, वो फलां आदमी पुलिस में शहीद हो गया, तो वो बेवा बाद में बता रही है कि वो चेक मैंने 5 दफ़ा बैंक भेजा है, वो कैश ही नहीं होता, क्योंकि फ़ोटो तो आ गई, बात तो ख़त्म हो गई। और आपके मुल्क में इस तरह भी हुआ कि एक शहीद के लिए सेमिनार हुआ, बहुत बड़ा तमगा दिया गया, उसकी वालदा को बुलाया गया, और जब तक तो कैमरे चल रहे थे तो तब तक तो उसको बड़ा एजाज़ था, तराना भी बाज रहा था, बंदे आंसू भी बहा रहे थे, और जब ख़त्म हो गया सारा कुछ तो फिर उसकी माँ को ना एक कोने में ज़मीन पे बिठा के, वो वीडियो आ गई उसकी, वो ज़मीन पे बिठा के ना दूर उसकी माँ को, जिसका बेटा मिल्लत पर, कौम पर, मज़हब पर कुर्बान हुआ, उसको ज़मीन पे बिठा के, तो उसके हाथ में रोटी पकड़ाई गई और छोटे से एक बर्तन में सालन डाल के उसके आगे रखा गया। तो वो देहाती औरत, सब लोग मौज से खाना खा रहे हैं, जो मेहमान खुसूसी हैं रोटी खा रहे हैं, जो तमगे देने आए, और जो लेने आई हैं उसको वहाँ बिठा दिया। फिर वो किसी ने वीडियो बना के जब नेट पे डाल दी तो फिर कहा गया कि हमने नोटिस ले लिया है, वो पता नहीं किस बला का नाम है, हमने नोटिस ले लिया है। वो क्या होता है, मैं तो नहीं पता आज तक उसका कोई नतीजा निकला हो, क्या नोटिस लिया,
क्या बात आई सामने? कुछ भी नहीं। वो जी पता कर रहे हैं, वो दो चार बंदों की कमेटी बना दी है, वो कमेटी ख्याल करेगी। क्या साहब आप बात करते हैं, आओ मैं आपको नबी पाक अलैहि वसल्लम के इस शानदार गुलाम की बात बताऊं। सही बुखारी में हदीस, सहाबा कहते हैं हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला उन्हों के पास एक खातून रोती हुई आई, कहने लगी खामद मेरा शहीद हो गया और चार पांच बेटियां छोड़ गया, तो घर में तो बकरी का खुर भी नहीं, कोई चीज़ नहीं खाने पीने के लिए। फ़ारूक आज़म रदी अल्लाह ताला उन्होंने कमेटी नहीं बनाई, चेक नहीं दिया, वो एक अच्छा सा और एक खूबसूरत से पैकेज का ऐलान नहीं फरमाया, बल्कि फारूक आजम ने एक अच्छा ताज़ा तगड़ा ऊंट माले गनीमत के ऊंटों में से लिया और दो बोरियां अपने हाथों से अच्छे राशन की भरी, उसके अंदर ढेर सारे नगद पैसे बोरियों में डाले और वो दोनों बोरियां ऊंट के ऊपर अपने हाथों से, बुखारी पढ़ रहा हूं, उनकी रस्सियां बांधी, फिर उस औरत के हाथ वो लगाम थमाई और उसे कहा पुत्र मैंने तुझे इतना माल दे दिया है कि जब तक ये ख़त्म होगा ना इंशाल्लाह तब तक तेरे हालात भी अल्लाह बदल देगा, तेरे दिन बदल जाएंगे जब तक ये ख़त्म होगा। वो खातून जाने लगी तो आप फरमाने लगे बेटा ऊँट नहीं वापस भेजना, ये भी तेरा ही है, दे दिया तुझे। अब चले गई वो खातून, तो सहाबा कहते हैं हमने पूछा कि जनाब आप तो बड़े किफ़ायत शियार हैं, आप तो बड़ी बांट के चीज़ें देते हैं, तो आपने इस बच्ची को इतना कुछ दे दिया और बयक वक्त दे दिया और वाकई बहुत ज़्यादा दे दिया और नकदी पैसे भी दे दिए। सुमर फरमाने लगे तुम नहीं ना जानते, मैं जानता हूँ, ये मेरे नबी पाक के सहाबी हज़रत खिफाफ बिन ईमार रदी अल्लाह ताला अन्हु की साहिबजादी है और मैंने हुदैबिया के मकाम के इसके बाप को हुजूर की खिदमत करते देखा है, मैंने इन्हें जंगे लड़ते देखा है, इसके बाप को, इसके भाई को। फरमाया वो तो बच्ची आई है तो मैं तुम्हें क्या बताऊं, मुझे तो तकलीफ शुरू हो गई है कि उसे आना क्यों पड़ा है, खुदा के बढ़ के मैं क्यों खिदमत नहीं कर सका, उसे आना क्यों पड़ा। अजीज दोस्तों याद रखना, असला नाल जो नेकी करिए तो नस्ला ताक, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें कदर होती है, वो कुर्बान कर देते हैं अर्श है लेकिन उसूलों पर कभी समझौता नहीं करते। हजरत सैयदना फारूक आजम रदी अल्लाह ताला उन्होंने इतना नवाजा उस बच्चे, और फिर एसार करके नवाजते थे। हमारा ये मिजाज बन गया कि जो शह भी आए पहले मेरे घर आए, और लोग कई दफ़ा घर बचाते बचाते सारा कुछ ज़ाया कर बैठते, हर शह, हर चीज़, हत्ता के माज़ अल्लाह दीन ईमान भी, दुआएं भी, पैसा बच जाए, घर बच जाए, बाकी जो शह जाती है वो जाए। लेकिन सैयदना फारूक आजम का रंग बड़ा अनोखा है, अंदाज बड़ा निराला है। एक जगह से ना चादरें आईं बहुत सारी, मेरा ख्याल है कि जो बेहतरीन चीज़ होती है ना वो लोग पहले घर रख लेते हैं, ये कुर्बानियाँ हुई हैं ना जी, तो चार चार पांच पांच राने जिन्होंने छः छः बकरे किए वो पहले उन्होंने साइड पे कर ली। मुझे एक संगी बताने लगे कि इस दफ़ा आपकी दुआ से खैर हुई है, हमने मिक्स करके गोश्त बांटा है, वरना पहले इसी तरह करते थे कि जो राने हैं ना वो सारी साइड पे करो और बाकी फिर इकट्ठा करके अल्लाह के रास्ते में दे दो। अल्लाह की राह में जो देना है, जो अपनी राह में देना है उसका तरीका और, अल्लाह की राह में देना है माज़ अल्लाह तो उसका स्टाइल और है। फरमाने लगे कि चादरें आईं और बड़ी बड़ी कीमती चादरें आईं, तो फारूक आजम रदी अल्लाह ताला उन्होंने कोई उसमें तख़सीस नहीं की, एक एक दो दो तीन तीन चार चार बांटते रहे चादरें थी औरतों वाली। अब जो सबसे नीचे से चादर निकली वो इत्तेफाक से बड़ी शानदार निकल आई, आखिर में जो रह गई ना, सबर करें ते मोती मिल सन, ते जिक्र करें ते हीरे, ये सबर करें ते मोती मिल सन, जिक्र करें ते तुझे पागला वांगू रौला पावे, ना मोती ना, सबर करें ते मोती मिल सन, जिक्र करें ते। आजकल लोग शोर डाल के सारा कुछ करना चाहते, तू चुप करके कोने में बैठ जा, तू बैठा रहा, तू धरना दे, पूछने वाला खुद ही तुझसे पूछ लेगा तू किधर से आया है, वह ख़त्म हो गई बात। सब्र किया ना जब, चादरें सारी, तो एक चादर, अब अपने घर वालों के लिए उन्होंने चादर अभी देनी थी, वो सबसे नीचे कीमती चादर निकल आई, तो चादर बड़ी हसीन है और बारी भी हज़रत उमर की लग गई, उनके घर जानी थी चादर उनकी अहलिया के लिए,
तो एक सहाबी कहने लगे, ये आपकी जौजा जनाब उम्मे कुलसूम रदी अल्लाह ताला अन्हा पर बड़ी जचेगी चादर, बड़ी हसीन है और ये खातून अव्वल को बड़ी जचेगी। तो हज़रत उमर कहने लगे, उम्मे सुलैत रदी अल्लाह ताला अन्हा एक खातून है, ये चादर उन्हें दूंगा। कहा उनको क्यों देंगे? फरमाने लगे, इसलिए कि ओहद में जब बहुत सारे लोग ज़ख्मी हो गए थे तो मैंने उस बीबी को देखा था मिशकीज़ा उठा के नबी पाक के ग़ुलामों को पानी पिला रही थी। तो ये खूबसूरत चादर उसके हिस्से में आएगी जिसने रसूलुल्लाह के दीन की खिदमत की। वही हज़रत उमर ने बताया, जो हुज़ूर के दीन की खिदमत करते रहे हम उनकी खिदमत करते रहेंगे। फौजियों को भेजते थे ना जब आप जिहाद पर, तो पीछे से फौजियों के घरों में जाते थे सुबह खुद। मैं पहले कह चुका हूँ कि ये नहीं कहते थे कि महकमे वालों की ड्यूटी लगा दी है, खुद जाते थे और फौजियों के घर वालों से पूछते थे, कोई सब्ज़ी तो नहीं मंगानी? कि नहीं हज़रत उमर, कोई सौदा तो नहीं मंगाना? तो वो ख़वातीन कहती कि हाँ, जैतून लाने वाला है, पनीर लाने वाली है, घी लाने वाला है, सत्तुओं की ज़रूरत है। तो फारूक आजम ने लिस्ट पकड़ी है, तो बाज़ार में आते तो शोर मच जाता, अमीरुल मोमिनीन आए, लोग पूछते आप कैसे आए? फरमाने लगे, वो फौजियों के घरों में सौदा पहुँचाना है। एक दफ़ा कहत भी पड़ा था हज़रत उमर के दौर में, आमुर रुमादा उसको कहते हैं, 8-9 महीने बारिश नहीं हुई थी। हज़रत उमर फ़ारूक ना शुरू से जैतून इस्तेमाल नहीं करते थे, कुछ बंदे कुछ चीज़ें नहीं ना खा सकते, उनका मिजाज नहीं होता। मेरा भाई है गोश्त नहीं खाता, मेरा एक बेटा है सिवाय गोश्त के कोई शय नहीं खाता। अब ये फ़र्क है, कोई कुछ खाता है और कोई कुछ खाता है, अब इसका क्या किया जाए? अपना अपना लोगों का मिजाज है। हमारे सामने बहुत सारे बंदे, बहुत सारी चीज़ें, अल्लाह के फजल से नापसंद कोई शय नहीं, लेकिन कुछ चीज़ें इंसान की तबीयत पर सूट नहीं करती, उससे वो नहीं खाई जाती। ये अलग बात है कि लोग पीर साहब को ब्लैकमेल करते हैं, कहते हैं खाएं, हमने वज़ू करके पकाई है, या आपने वज़ू करके पकाई है, तो वो जो दवाई खा के हज़म करेगा, तो आप मेहरबानी करें, वो नहीं खाना चाह रहा तो आप उसको थोड़ी सी गुंजाइश ही दे दें। तो हज़रत उमर फ़ारूक जैतून इस्तेमाल नहीं करते थे, उनकी तबीयत को तकलीफ़ देती थी। अब कहत का ज़माना है, आपका मिजाज था घी के साथ सालन पकता तो खाते, तो कहत पड़ा ना, तो घी बहुत महंगा था और जैतून सस्ता था। तो हज़रत उमर ने कहा सारे जैतून ही खाएंगे। घर आके अपनी बीवी से कहा कि आज के बाद हंडिया जैतून में पकेगी, हालांकि उस ज़माने में जैतून बहुत सस्ता है। तो अहलिया कहने लगी, बच्चे तो खा लेंगे तो आपका क्या बनेगा? फरमाया, मेरा भी कुछ नहीं बनेगा, मैं भी खाऊँगा। अब एक आदमी ने एक चीज़ कभी नहीं खाई, फिर वो रोज़ खानी पड़े। 4-5 दिन बीत गए तो पेट से गुड़ गुड़ की आवाज़ें आने लगी, उसने पेट ख़राब कर दिया। तो हज़रत उमर अमीरुल मोमिनीन अपने पेट से बातें कर रहे हैं, फरमाने लगे जितना मर्जी शोर कर, अपने पेट से कहते हैं शोर जितना मर्जी कर, घी तुझे उसी दिन मिलेगा जिस दिन मेरे नबी की सारी उम्मत घी खाने लग जाएगी। कर शोर जितना मर्जी तूने करना है, ये उसी दिन मिलेगा जिस दिन हालात नॉर्मल हो जाएंगे। अभी कहते हैं अभी तुझे घी मिल सकता, हालात नॉर्मल होंगे तो मिलेगा, कर शोर जितना तूने करना। मेरे भाई, यहाँ तो लॉकडाउन हुआ, हालात बदले, बड़ी लोगों को परेशानी हुई, चाहिए तो ये था ना कि वज़ीर के पास 2-3 गाड़ियाँ प्रोटोकॉल की हैं, वो 3 ही दे देते, एक रख लेते जिसमें सफ़र करते हैं। लेकिन हमारे यहाँ ना लोग गरीबों का दर्द बयान करते हैं, लेकिन उसका अमली इजहार। कहत के दिनों में आपका बेटा तरबूज खा रहा था तो सैयदना फारूक आज़म ने पकड़ के उसके गर्दन पर एक चपत मार दी। फरमाने लगे, तू कितना अजीब आदमी है कि लोग कहत में पड़े हुए हैं, तू तरबूज खा रहा, खबरदार, जब तक सब लोगों को चीज़ें नहीं मिल जाती उतनी देर तक तुम्हें ये खाने की इजाज़त नहीं है। और फिर हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने में, उस कहत के दौर में बारिश नहीं होती। हज़रत बिलाल बिन हारिस अल मुज़नी, ये सहाबी हैं, मुसन्नफ़ इब्ने अबी शैबा में मौजूद है, ये ख़त्म कैसे हुई कहत, ख़त्म कैसे? वो गए जाके ना हुज़ूर के रोज़े पर हाज़िर हुए, हुजूर बारिश नहीं हो रही मेहरबानी करें, कहते मैं वहीं सो गया, मुझे हुजूर ख्वाब में मिले और फरमाया उमर को मेरा सलाम कहना और उसे कहना तो फिक्र न कर, रब बारिश अता करेगा। तो बारिश हुई हुजूर के रोज़े नूर पे जाने की बरकत से। अल्लाह करे उम्मत के लिए रोज़े के दरवाजे हमेशा खुले रहे, कभी बंद ना हो, वहाँ से तो करम मिलता है। तो जो आज हज़रत उमर के बारे में सारी गुफ्तगू है, एक पहलू मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि एहसास ज़िम्मेदारी, लोगों के साथ उनका रवैया। एक कहत के ज़माने में ही दूर से कुछ लोग आ गए कि चलो बाहर कहत है तो मदीने चलते हैं,
उन्होंने आके बाहर डेरा लगा लिया। हज़रत उमर को पता चला कुछ मुसाफिर भी आ गए, तो आपने खाने पीने का सामान उठाया, पुश्त पे रखा, कंधे पे तो जा रहे हैं। जनाब अबू हुरैरा फरमाते हैं उमर भी थे, उनके खादिम भी थे। मैंने पूछ लिया कहाँ जा रहे हो, तो कहने लगे पीछे मुड़ के अबू हुरैरा है। मैंने कहा जी। कहने लगे इधर आ यार, मैं थक गया हूँ, थोड़ा सा सामान तू भी उठा, चल मेरे साथ। कहते मैंने तो पूछ लिया था, मैं भी काबू आ गया। वो सामान उठाया, जहाँ काफिला ठहरा था वहाँ गए, और जा कर के ना हज़रत उमर ने मुझे कहा लाओ लकड़ियाँ। कहते हम लकड़ियाँ इकट्ठी करके लाए, तो उमर ने खुद आग जलाई, फिर फारूक आज़म ने खुद खाना पकाया। और फरमाया जब वो मेहमान रोटी खा रहे थे तो उमर रो रहे थे। हमने कहा हुजूर रोते क्यों हैं? फरमाने लगे जब रब के भूखे बंदे रोटी खा लेते हैं तो अल्लाह राज़ी बड़ा होता है। तो सोचता हूँ मुझ छोटे आदमी को रब करीम ने कितना एज़ाज़ दिया है कि मेरी वजह से आज इन भूखों ने खाना खाया। तो मेरे अजीज़ो, जनाब फारूक आज़म ने हमें ये दर्स दिया कि एहसास ज़िम्मेदारी ज़िंदगी में पैदा करें। हमने बहुत सारे काम इसलिए ख़राब किए कि हम सुस्त हो गए, हमने वो ज़िम्मेदारी किसी और की लगा दी। हमने सारी ज़िंदगी प्रोटोकॉल तलाश किया, इज़्ज़त तलाश की, हमने लोगों को शीशे में उतारने का तरीका सीखा, उसने बेसुकूनी भी पैदा की माशरे के अंदर, हमें भी तकलीफ़ में रखा, दूसरों को भी तकलीफ़ में रखा। अगर मखदूब बनोगे, खिदमत कराने का मिजाज बनाओगे, तो सारी ज़िंदगी तकलीफ़ में रहोगे। और अगर खादिम बन जाओगे तो फिर तो ज़ेहन बन जाएगा कि मैंने खिलाते ही रहना है। हज़रत उमर फ़ारूक ने बताया लोगों को कि कौम का सरबरा कौम का खादिम होता है। उन्हें खिदमत करके लोगों को बताया कि इस तरह करके अगर अपनी ज़िंदगी को तरतीब दोगे ना, फिर तुम्हारे लिए जीना आसान हो जाएगा। और किसी बड़े आदमी का तरीका भी यही होता है कि वो इस तरह के तरीके अपनाए कि ज़ौक बढ़े। हज़रत उमर को लोग काम करते हुए देखते थे तो उनका ज़ौक बढ़ता था, उनका भी दिल करता था। वो कहा था ना इकबाल ने, वही है तेरे ज़माने का इमाम बरहक, जो तुझे हाजिर व मौजूद से बेजार करे और मौत की शक्ल में दिखला के तुझे जलवा यार, ज़िंदगी तेरे लिए और भी दुश्वार करे, मुश्किल कर दे तेरे लिए जीना, वही है तेरे ज़माने का इमाम बरहक। तो हज़रत फारूक आज़म के इस किरदार को समझें। दुआ है अल्लाह ताला हमें इनके नक्शे कदम चलने की तौफीक अता फरमाए। आखिर दावा यानी